वेलकम टू डॉक्टर राकेश ब्लॉग। हे गाइस, आप देख सकते हैं अभी मैं हूँ चीलों के मार्केट में। यह है चील के मार्केट। देखिए मेरे सर के ऊपर से कितने चील मंडरा रहे हैं, कितने नज़दीक से मंडरा रहे हैं। देखिए कितने सारे चील है, कितने सारे चील है। देखिए मेरे आसपास से मेरे मोबाइल से टकरा के भी भाग रहा है। कितना अच्छा नज़ारा है, शाम का दृश्य है। अभी ये है जामा मस्जिद के पास के इलाकों में चीलों का मार्केट। अभी मैं चीलों के मार्केट में हूँ। आप देख सकते हैं चील का नज़ारा बिल्कुल पास से देखिए।